हाय फ्रेंड्स, मैं दिलीप, आप सबको मेरा यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। मैं आज ऐसे वीडियो लेके आपका सामने आया हूँ। ये टिप आपका शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। तो चलिए, हम सब चाय नहीं तो कॉफ़ी पीने वाला है। आज आपको मैं ऐसा ही सजेशन दे रहा हूँ। आज से आप चाय का जगह काढ़ा पीना शुरू कीजिए। ये काढ़ा अपना शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। ये अपना गले को साफ रखने में बहुत ही ज़्यादा मदद करता है। उसके अलावा बुखार और जुकाम के लिए एक दवाई के तौर पर भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हो। आप सबको पता ही है, अभी कोरोना का महामारी चल रहा है। मैं ये तो नहीं बोल रहा हूँ मैं कोरोना के लिए दवाई लाया हूँ। हाँ, ये जरूर कहना चाहता हूँ, कोरोना को अपना शरीर से दूर रखने में ये बहुत ही ज़्यादा मदद करता है। तो चलिए, काढ़ा बनाने के लिए किन किन चीज़ों का जरूरत पड़ता है देखते हैं। इसमें लगता है दालचीनी, लौंग, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, ये सबको मिक्स करके एक मसाला बनाना है। उसके बाद काली मिर्ची और अदरक को कूट के डालना है। उसके बाद हल्का सा नमक और चीनी अपना हिसाब से आपको देखने के लिए इसके साथ एक वीडियो इंक्लूड किया हूँ, देख लीजिए। काली मिर्ची है, लौंग है, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, दालचीनी, अदरक और थोड़ी नॉर्मल में चाय के पत्ते डाल सकते हैं। हल्का सा काला नमक डाल सकते हैं। जो आपको अच्छा है तो डाल सकते हैं, वरना ये से भी चलेगा। जब पानी उबल जाए वाला, ये पानी उबले अच्छी तरह, उसके बाद में इसको बारीक करके कूट के डाल लो पूरे को। एक मिक्सी में पीस के ग्राइंडर से पीस लो बारीक करके, एक ये बना लो इसका। इसमें सबसे ज्यादा मात्रा काली मिर्ची की और तो ये दालचीनी की, इनकी होनी चाहिए। अदरक मतलब काढ़े के हिसाब से डालना है, जो भी आइटम और काढ़े के हिसाब से डालना है, मगर इसमें ज्यादा मात्रा काली मिर्ची की और ये दालचीनी के उनकी और अदरक की होनी चाहिए। ये देखिए, उसके बाद में मैंने इसी का आइटम को पूरे को मिक्सी में बारीक पीस के रखा हुआ है। वो आइटम मेरा बारीक है, इसको बारीक है, ये बारीक बना कर रखा हुआ है। सीधा लीजिए, उस हिसाब से जितना आपको काढ़ा बनाना है उस हिसाब से स्पून लीजिए और डाल दीजिए। ये दीजिए, जितना भी काढ़ा बनाना है उस काढ़े के हिसाब से स्पून डालना है। ये काढ़ा करीब 35-40 आदमी के लिए काढ़ा है। और इसमें बाद में थोड़ी नॉर्मल थोड़ी मतलब चाय के पत्ते डाल सकते हैं, हल्के से ओनली फॉर कलर देने के लिए। कलर तो आ जाएगा, मैं इससे थोड़ा हल्का से काढ़े का रंग अच्छा लगेगा। अदरक को डेली डालना है, डेली पीस के डालना है, यानी कि उसको एक साथ पीस कर रख लो। जितने डालना है उस हिसाब से कूट के तुरंत डालना है। काढ़े के अंदर चीनी अपने उसके हिसाब से, टेस्टिंग के हिसाब से कितना यूज करते हो आप उतना डालना चीनी, ज्यादा नहीं डालना, मतलब नॉर्मल हल्की से लगना चाहिए ताकि आप पी सको उसको। हल्का सा टेस्टिंग के हिसाब से नमक डाल दो, जितना आप कुछ नॉर्मल डालो, ज्यादा नहीं, मगर हल्का लगना चाहिए कि हाँ इसमें नमक का असर है। ये देखो, ये काढ़ा है आपका तैयार हो गया। अब जितना भी पकेगा ये थोड़ा ये कलर अपना आप छोड़ देगा। ये देखिए, ये कलर है, और जितना ज्यादा पकेगा उतना थोड़ा सेहत के लिए फायदा रहेगा। वैसे इसको कम से कम 10 मिनट पका लो तो और अच्छा है, ज्यादा नहीं, 10 मिनट पका लो, 10 मिनट में तैयार हो जाएगा। छोटे चूल्हे पे और 15 मिनट पका लो थोड़ा धीमी आंच में। ये देखिए, देखो हमारा काढ़ा तैयार हो गया। इसका कलर भी देख लो, ये देखिए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। आने वाला वीडियो के लिए बेल बटन दबा दीजिए। तो अगले वीडियो के साथ मिलते हैं, तब तक यू गया यू आया।